अस्सलाम वालेकुम जनाब। ये हमारी प्रोडक्ट्स हैं B&M लुब्रिकेंट्स की। ये कुछ प्रोडक्ट्स हैं हमारी। इसके आज हम आपको क्वालिटी और प्रोडक्ट्स के बारे में बताएंगे, उनके ऑयल किस कलर के हैं, किस क्वालिटी के हैं। तो ये आपको हम आज दिखाने वाले हैं। तो ये प्लीज़ आप देखें और मज़ीद शेयर करें इसको। ये आपको हम पहले दिखाने लगे हैं, हमारी सबसे बेस्ट क्वालिटी है वो हम आपको पहले दिखाने लगे हैं, जो हम पावर अल्ट्रा के नाम से सेल करते हैं। ये हमारी प्रोडक्ट है पावर अल्ट्रा के नाम से 2050 SG ग्रेड। ये बेहतरीन प्रोडक्ट है, ग्रुप 2 में ब्लेंड हुआ हुआ है, बेहतरीन कलर ऑयल का गारंटेड ऑयल है। और माशाल्लाह मोटरसाइकिल ऑयल के लिए तो ये तकरीबन नॉर्मली तो 1000 किलोमीटर तक की इसकी रिक्वायर्ड होती है, लेकिन ये 1000 से ज़्यादा चल जाता है, यानी कि 1500-1800 किलोमीटर तक आराम से चल जाता है। तो आज हम आपको इसकी क्वालिटी दिखाते हैं, इसका ऑयल का कलर भी दिखाते हैं। तो ये हमारा प्रोडक्ट है पावर अल्ट्रा के नाम से। ये हमारा सील पैक है, सील हटाएंगे और ये हम इसकी सील खोलेंगे। हम इसको निकालते हैं एक पॉलीथीन बैग में, ताकि कलर सही से वाज़े तौर पे पता चल जाए इसका।